क्या हुआ तुझे? अरे यार वो टीचर मार रही थी तो यार मोबाइल टूट गया। काय को मार रही थी? अरे यार मोबाइल गिर गया था तुम्हारे। चलो चल मैं ठीक कराता हूँ। चल चलो। ਦੋਵੇਂ ਬੜੇ ਹੱਥ ਦੇ ਆ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਰੌਲੇ ਖੱਪਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸ਼ਰਕਾਂ ਚ ਸੀਨੇ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਹੁਣ ਅਸਲੇ ਯੂਪੀ ਤੋਂ ਜੱਟਾਂ ਚੱਕ ਲਿਆ ਹੁਣ ਜੇਲ੍ਹ ਚ ਫਲੋ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਜੰਦੇ ਪਹਿਰਾ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਚੱਲਦੀ ਆ ਲਾਣੀ। ओ डॉक्टर, मेरा मोबाइल खराब हो गया है, इसको देख ले जरा। मैं तेरे डॉक्टर दिखाई दे रहा हूँ भाई। आज काय को मार दिया? अबे तो तू छेड़ेगा, तू देखेगा तो ले देख। डॉक्टर दिखाई दे रहा हूँ मैं तुझे। मैं डॉक्टर साहब आपसे फिर बोल रहा हूँ मैं। डॉक्टर डॉक्टर नहीं हूँ मैं, मोबाइल वाला हूँ। मोबाइल वाला सामान लगे। भाई ये डॉक्टर नहीं है, मोबाइल वाला है। इसको रिपेयरिंग वाला अपना ये मोबाइल समझवाना है। डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर मत। चल मेरे समझ में आ गई। लो रिपेयर साहब, आप तो सही देख लो इसको जरा बढ़िया तरीके से। इसकी तो बैटरी गायब है भाई। बैटरी जो है ये तो अपना चश्मा हटाओ। हाँ बैटरी भी है। पापा लेट जाएगी। हाँ हो जाएगा। छोटू देगी उसको। इसको देख के चूरन खा ले। इसको देख के चूरन खा ले। बहुत पैसा लगेगा भाई इसमें। तो पैसा जितना लगेगा आप बोलोगे पैसा तभी तो बताऊंगी। इसमें लगेंगे 9 रुपए। 9 रुपए 60 रुपए लगेंगे। 60 रुपए। भाई अब इसमें क्या रुपए लगेंगे ये तो बताओ। अब एक का खर्चा हो गया, इसकी प्लेट गायब है 10 रुपए। अब आगा इसमें 20 रुपए का खर्चा आगा भाई। इसकी सब चीजें गायब है, देख ले। मार दे ला मुझे दे। इसको तू अपनी अम्मा की जेब में ही रख ले। भाई मेरे मोबाइल नया ले लियो, मैं दूंगा तुझे पैसे। भाई मेरा मोबाइल तो मैडम मना जा रहा है। मेरा मोबाइल नया मोबाइल दिलवा, पसंद कर ले। तो दिलवाऊंगा, पसंद कर ले। जो वाला चाहिए अभी तो मुझे भाई अच्छी रेंज में। ये नहीं, बढ़िया वाला ले ले, बढ़िया वाला। भाई मैं यही वाला लूंगा, मुझे यही वाला मोबाइल चाहिए। लड़ चौन रहा है साइड में। मुंह से बोल, मुंह से। ये वाला नहीं, कोई बढ़िया वाला दिखाओ भाई। अच्छा दिखा दो उसका कार्ड प्लेट है। दूसरा देख ले। दूसरा जो कार्ड प्लेट वाले चल रहे वो दिखा दे भैया। अच्छा भैया इसकी तो टच खराब हो गई है। जो कैसा दिया मोबाइल। मिराल कंट्रोल ले। अब देख, देखने की तमीज है तो ये। ला मुझे देखा। तू कुछ जानता मोबाइल के बारे में? मैं ना लूंगा ये। इसकी गाड़ पे थूक लगा दिया इनने। कोई बढ़िया वाला दिखा दे। देख इसमें फ्लैश नहीं आ रहा, बढ़िया बिलर नहीं मार रहा। गाड़ फाड़ बिलर चाहिए मेरे को। मोबाइल दिखाइए जिसमें मोटोरोला में फ्लैश वो गाड़ फाड़ बिलर आ रहा। ला दिखा। छोटा वाला, बड़ा वाला। छोटा वाला दिखा दे। इनको छोटे ही रेंज के दिख रहे हैं इन दोनों। इन्हें भैया ये तो मोबाइल बढ़िया आवे थे। ये चालू क्या हो रहा है? इसमें देख सलमान खान का फोटो लगा है। दिखा के सही देख। अबे इसको इसमें किसी चूतिया का फोटो डाला हुआ है। ये क्या दिखा रहा है भैया? ये ना चाहिए मेरे को। ऑन हो या देगा पहले दिखा दे। इसकी प्राइस कितनी है भैया? ले नहीं पाएगा। घर से होके आया कि नहीं? अम्मा के पास हो गया हो। तेरी अम्मा के पास तो जा, मेरी अम्मा से लियो जा। तुझसे लूंगा। भैया ये चालू हो गया, मोबाइल दिखाओगे इसमें? रुक जाएगा ना, तसल्ली ले। सबर रख, सबर। देख सलमान खान का फोटो लगा इसमें। अबे ये सलमान खान है। ये सलमान खान है। ये मेरी गली में भंगी आता वो है। मैं तुझसे कह रहा हूँ। ये तो कोई मैम ना लग रहा है। अब इसको मैं पैसे बता दे। देख मैं तुझसे कह रहा हूँ 599। 599? 599 कौन सी गिनती है? कौन से स्कूल में पढ़ावे? 500 के 4 लोड दे दे मुझे। 4 ना होते, वो 2 होते हैं।
देख मैं तेरे को इतना पैसा दूंगा, देख इतना पैसा दूंगा, तेरे घर वाले रख नहीं मांगे। हाँ ला जल्दी जल्दी दे, टाइम बस वो कर मेरा। कौन हटा रहे? इसको ज्यादा पैसे नहीं घूमने जाने में क्या जा रहा है। तैयार रहिए अपनी टूटी टूटी टांगा से। चल भाई जल्दी पैसे दे और मुझे दे रहे हैं भैया, बेरा क्यों रहा? दे रहा धक्का लोड दे दे, चलो तो धक्का लोड। ले भैया जो डाले मोबाइल जी। क्या भाई यही पैसे दे पहले, पर पहले पैसे दे पूरे। भाई आज तो हटा। देख तूने थप्पड़ मारा था, उसका जवाब है। चल दीदार यादा यो पिंड पे सारा गैंग लैंड पड़िया तू आखदी है जत्ता